दोस्तों आप देख सकते हैं कि एक सीलिंग फैन है और इसकी प्रॉब्लम यही है कि इसमें से चूं चूं की आवाज़ आ रही है। और इस सीलिंग फैन को हम रिपेयर करेंगे, यानी कि खोल के देखेंगे कि इसकी प्रॉब्लम क्या है और इसमें से आवाज़ क्यों आ रही है। जैसे कि मैं कैमरे को माइक को नज़दीक लेके जा रहा हूँ मोटर के और देख रहा हूँ कि इसमें से आवाज़ कितनी तेज़ी से आ रही है। आप देख सकते हैं कि जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम इस तरह से ऊपर आ गए हैं और इसके बाद इसकी आवाज़ को फिर से हम चेक कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसकी आवाज़ कुछ इस तरह से आ रही है, यानी चूं चूं करके आ रही है। और इस सीलिंग फैन को हम नीचे उतारेंगे और उतार के और इसके हम देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। इसका ज़्यादातर प्रॉब्लम इसमें बैरिंग जाम हो जाने के कारण ही होता है। तो इसकी बैरिंग हमारे हिसाब से जाम हो गई है, जिसके कारण सॉफ्ट बैरिंग के अंदर रगड़ कर रहा है, जिससे आवाज़ चूं चूं करके आ रही है। तो अब हम पंखे को नीचे उतारेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम सीलिंग फैन को छत से उतार लिए हैं। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इस सीलिंग फैन के ब्लेड को खोल के फिर से एक बार चालू करके आपको दिखाएंगे कि इसकी आवाज़ कैसी है। यानी इस तरह से इसकी ब्लेड को खोल के हम इसको फिर से चालू कर रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सीलिंग फैन को हम इस प्रकार से इसका ब्लेड खोल लिए हैं। अब जैसे कि हम इस तरह से घुमा रहे हैं, आप देख सकते हैं इसमें से चूं चूं करके आवाज़ आ रही है। आप देख सकते हैं कि अब इस सीलिंग फैन को हम क्या करेंगे कि एक बार फिर से चालू करके देखेंगे कुछ इस तरह से। इसमें कनेक्शन न्यूट्रल फेस का करके और इसको हम चालू करके चेक करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम इसमें न्यूट्रल और फेस का तार जोड़ दिए हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इस तरह से एक पेचकस की मदद से इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे। अब इसके बाद हम इसको पावर सप्लाई में दे रहे हैं, पावर सप्लाई इसको दे रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से चूं चूं करके आवाज़ कर रहा है। अब इस सीलिंग फैन को हम क्या करेंगे, ओपन करेंगे। सीलिंग फैन को हम कुछ इस तरह से ओपन करेंगे और देखेंगे इसकी प्रॉब्लम क्या है। इस तरह से सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसका जो कनेक्शन है हम निकाल लेते हैं। कनेक्शन याद रहे कि ये लाल वाला हमारा कॉमन है और ये नीला वाला एक है जो स्टार्ट पे जुड़ा है और ये काला वाला हमारा रनिंग का है, इस प्रकार से। और इसके कैपेसिटर को हम बाहर निकाल लेंगे इस तरह से। इस तरह से हम बाहर निकाल लेंगे। अब देख सकते हैं कि इसमें 315 का कैपेसिटर लगा था। अब इसके बाद हम इस कैपेसिटर के क्लैंप को भी हम इस तरह से ऊपर निकाल देंगे इस प्रकार से। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इस बड़े वाले पेचकस से इसको हम ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं कि हम इसको 3 पेंच होती है, तीनों को हम इस तरह से निकाल देते हैं। आप देख सकते हैं कि हम इस तरह से पेंच को निकाल दिए। अब इसके बाद हम इस तरह से उठा लेंगे इसको और इस प्रकार से देख सकते हैं कि पंखा बिल्कुल ओके कंडीशन में है। और इसकी जो बैरिंग है ये इसको दो लॉक गिर गया है, इसको हम बाद में देख के लगा देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम इस तरह से निकाल लिए हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं कि ये वाला जो हमारा है इसमें बिल्कुल आवाज़ नहीं है। आप देख सकते हैं कि ये इसमें बिल्कुल आवाज़ नहीं है, ये बिल्कुल फाइन चल रहा है इस तरह से। लेकिन ये नीचे वाली जो बैरिंग है ये हमारी बिल्कुल पूरी तरह से जाम हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसमें से किरकिर आवाज़ आ रही है। जैसा कि मैं माइक को पास में ले जाकर दिखा देता हूँ आपको इस प्रकार से। आप देख सकते हैं कि इसमें इसका जो छर्रा हो रहा है सब फूट चुका है। इसके कैप को हम इस तरह से ओपन कर देते हैं, जेट को। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ये सूख चुका है। तो प्रॉब्लम हमारी ये बैरिंग से ही थी। तो हम बैरिंग को बदल देंगे और बदल के आपको दिखाएंगे इस तरह से कि ये बिल्कुल पूरी तरह से ये
पहले जैसा बिल्कुल नया जैसे चलेगा, बिल्कुल आवाज़ इसकी हट जाएगी। यानी कि ये ऊपर वाली जो वायरिंग है बिल्कुल ओके कंडीशन में है, और नीचे वाली जो वायरिंग है इसमें ही प्रॉब्लम थी। यानी कि इसका जो छर्रा था ये मतलब ये सही से काम घूम नहीं रहा है, इस तरह से रगड़ कर रहा है। तो सपोर्ट जो क्या कर रहा था कि इसमें रगड़ कर रहा था। आप देख सकते हैं कि ये वाला हिस्सा इसमें जब ये घूम नहीं पा रहा था तो ये इसके अंदर घूम रहा था, इसलिए चू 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 करके आवाज़ कर रहा था। हम वायरिंग को बदल देंगे और इसके बाद हम इसको फिर से चालू करके आपको दिखाएंगे। अब इसके वायरिंग को बदलने के लिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले कि हम इस वायरिंग को निकालेंगे और एक इस तरह से नया वाले वायरिंग इसके अंदर डालेंगे। तो वायरिंग निकालने के लिए हम इस तरह से एक पुलर का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि सीलिंग फैन के 6201 और 6202 का वायरिंग निकालेगा। तो सबसे पहले इसको हम क्या करते हैं कि निकाल लेते हैं इस तरह से, और इस तरह से इसके अंदर इसको हम पहले ये वाला जो कटोरी है इसको हम इस तरह से रख लेते हैं। इसके बाद हम इस तरह से इसको इसके अंदर लगा के पुलर को, और इस प्रकार से इसको हम सेट कर देते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि अब इसको हम गोल गोल घुमाएंगे इस तरह से, और नीचे जो कि स्क्रैच आ जाएगा इस तरह से पंखे में, तो हम इस तरह एक पेपर का इस्तेमाल कर लेंगे इस प्रकार से, और इसके बाद हम इसको इस तरह से घुमाएंगे। आप देख सकते हैं कि बेरिंग ऊपर आ चुका है। अब इसको हम इस तरह से बाहर निकाल लेंगे पेचकस की मदद से। ये आप देख सकते हैं कि ये ऊपर और ये निकल गया। अब इसके बाद ये ख़राब बेरिंग को हम क्या करेंगे, साइड करेंगे। यानी आप देख सकते हैं ये बेरिंग ख़राब हो चुका था, और तो इसके बाद हम क्या करेंगे, नया बेरिंग डालेंगे। तो नया बेरिंग डालने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसके कैप को हम इस तरह से ओपन कर लेंगे, यानी जो जिसमें ये पैकिंग था। अब उसके बाद ऊपर में आप देख सकते हैं कि इस तरह से एक काला सा इस तरह से जेड लगा है, इस जेड को भी हम बाहर निकालेंगे। तो सबसे पहले निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि एक इस प्रकार से टेस्टर का इस्तेमाल करेंगे, और ये इस तरह से आसानी से ये ऊपर आ जाएगा। ये रबड़ जो है, ये कैप है, इस तरह से जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम इस तरह से निकाल लिए हैं। अब इसके अंदर हम ग्रीस भरेंगे, क्योंकि कंपनी थोड़ा कम ग्रीस डाला है, और इसलिए हम क्या करेंगे, इस प्रकार से ग्रीस लेंगे और इसके अंदर हम इस तरह से डाल देंगे। इस तरह से इसको ग्रीसिंग कर देंगे अच्छी तरह से, ताकि ये कुछ समय के लिए सही रहे, यानी कि सूखे ना, इस प्रकार से। और जैसा था हम वैसे ही जेड को इस प्रकार से लगा देंगे। ये हमारा इसके अंदर जा चुका है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इस जेड को हम इस प्रकार से फिट कर देंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं कि ये फिट हो चुका है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर इसको हम अच्छी तरह से फिट कर देंगे। देख सकते हैं कि ये पूरी तरह से इसमें जा चुका है। अब इसके बाद हम फिर थोड़ा सा ग्रीस लेंगे और इसके ऊपर वाले बेरिंग में भी हम लगा देंगे इस प्रकार से। इस तरह से देख सकते हैं कि हम ऊपर वाले बेरिंग में भी ग्रीस को हम इस तरह से भर देंगे। थोड़ा सा और ग्रीस लेंगे और इसके स्प्रिंग पे, यानी यहाँ पे एक स्प्रिंग होता है इस प्रकार से, स्प्रिंग पे भी हम थोड़ा सा ग्रीस लगा देंगे इस तरह से। इस प्रकार से हम रख के और इसके अंदर हम फिर से फिट कर देंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं कि हम अच्छे से ग्रीसिंग हो जाने के बाद इसके नीचे वाले कवर में हम कुछ इस प्रकार से इसको सेट कर देंगे इस प्रकार से, और रख के इसको हम हल्का सा
पुश कर देंगे नीचे चला जाएगा। जो रोटर है उस रोटर को हम लगा देंगे इस प्रकार से। आप देख सकते हैं कि रोटर को हम इसके अंदर सेट कर देंगे इस प्रकार से। ये रोटर अंदर चला गया। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम इस प्रकार से इसको हम बॉडी को फिट कर लिए हैं। अब इसके बाद हम इस तरह से यदि हम चला रहे हैं तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ये फाइन चल रहा है, यानी कि बिल्कुल आवाज़ नहीं है। अब इसका हम कनेक्शन करके आपको दिखा देते हैं। तो कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले हम फैन क्लैंप को हम किस तरह लगा देंगे। और इसमें आप देख सकते हैं कि जब हम कनेक्शन छुड़ाए थे तो उसमें लाल वाला हमारा जो कॉमन था, तो लाल वाला जो हमारे यदि हमारा कॉमन है तो इसको हम सबसे पहले ऊपर वाले पॉइंट में इस तरह से जोड़ देंगे। आप देख सकते हैं कि हम ऊपर वाले में इस प्रकार से लगा के इसको हम टाइट कर देंगे और इस तरह से। अब इसके बाद हम इन दोनों को आपस में इस तरह से जोड़ देंगे। तो इसमें नीला वाला जो हमारा स्टार्ट था और रन वाला काला वाला जो हमारा रन था, तो जो रन का पॉइंट है उसको हम नीचे वाले पॉइंट में जोड़ेंगे इस प्रकार से। इसके टर्मिनल को ढीला रखेंगे और इसके बाद इसको हम इस तरह से टाइट कर देंगे। तो ये हमारा टाइट हो गया। अब इसके बाद ये स्टार्ट वाला पॉइंट भी हम इस तरह से बीच में जोड़ देंगे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका ब्लेड है जो कि कस के और सीलिंग में लगा के आपको इसकी आवाज़ सुनाएंगे। ये बिल्कुल फाइन अब चलेगा क्योंकि इसकी प्रॉब्लम बैरिंग ही थी। तो इस प्रकार से अब इसको हम लगा देते हैं। इस तरह से इसको भी हम टाइट कर देंगे और इसके बाद हम इसको एक बार नीचे ही चेक कर लेते हैं। क्लैंप इस तरह से वायर को देख के खींच के कोई तार टूटा तो नहीं है। और इस तरह से हम दो वायर लेंगे, एक न्यूट्रल और एक फेस के लिए, और इन दोनों को आपस में इस तरह से जोड़ देंगे। जोड़ के हम नीचे ही थोड़ा सा चालू करके देखेंगे कि ये कैसा चल रहा है, यानी कि उल्टा तो नहीं चल रहा है। हो सकता है कनेक्शन गड़बड़ हो गया होगा, पर कनेक्शन अच्छी तरह से मालूम है। इसके बाद हम नीचे वाले में भी इस तरह से लगा देंगे। ये हमारा लग गया। अब इसके बाद हम एक पेचकस की मदद से इसको हम थोड़ा सा ऊपर उठा लेंगे इस तरह से, और इसके बाद हम इस तरह से उठा लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद हम इसको चालू कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ही आवाज़ इसकी ख़त्म हो गई है, बिल्कुल फाइन चल रहा है। तो अब इसको हम सीलिंग में लटका के आपको दिखा रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम सीलिंग फैन को इस तरह छत में लटका दिए हैं। अब इसको हम ओपन कर रहे हैं, यानी कि चालू कर रहे हैं, और चालू करके इसकी आवाज़ को हम देख रहे हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आवाज़ इसकी बिल्कुल नहीं है। हम माइक को भी नज़दीक लेके आ गए हैं और ये आवाज़ आना बंद हो गया, सिर्फ हवा की टकराव का आवाज़ आ रहा है। इस तरह से यदि आपका सीलिंग फैन चू चू कर रहा है तो इस तरह से आप उसको ठीक कर सकते हैं। यदि हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।